लै भी राम राम सब ने स्नो बड़ी हुई है बहुत खतरनाक। ये देखो पिछा घर आप भी देखो बहुत खतरनाक वाला हिसाब किताब बैठ रहा। साइड में हो जाओ थोड़ी पीछा बंदे आ रहे हैं तो टीपियाँ निकले हैं बदल के रक्षक लोगों की सेवा कर। हेलो भाई साहब इधर देखो तो ये जन सेवा दल के रक्षक और भाई देखांगे जगह जिनके भाइयों की गड़ियाँ गुड़ियाँ फंस रही होंगी। बाकी तो जिसकी जैसी किस्मत है उस हिसाब से अगला जाएगा। पर बाकी एक्सीडेंट बहुत हो रहे हैं स्नो में भाई, काफ़ी ज़्यादा पड़ी हुई है आज। ये देखो इतना खतरनाक सीन है पूरा। देखते हैं बाकी आगे जाकर दिखावांगे आपने। आगे मोड़ पर ऊपर चढ़ गया ना, आगे खासी चढ़ाई है, वहाँ से काफ़ी गाड़ियाँ फंस रही हैं ऐसी सूचना मिली है। तो जाके देखा अपना क्या हिसाब किताब है। निकल तो गए हैं कच्चा में इनका भाई साहब पूरी रेडी है हिसाब किताब। नितिन गडकरी भाई साहब पते बुलडोजर मंगवाने पड़ेंगे पर हटाने वास्ता। तो भाई निकल तो गए थे करते पर हालात बहुत माड़े हैं। काम पता हमने भी जाना था सवेरी पर मैंने अपना टाल होती दिख रही अपनी। 11 ऑलरेडी बज गए हैं रात के और 11 बजे जो हाल है रोड का। खैर हल्की हल्की ही गाड़ियाँ चल तो रही हैं पर सुबह तक 7-8 बजे तक लगातार स्नो है। ये भी हाल भी पड़ रही है देख सकें आप। तो ये हाल है भाई, ये मंजर है आपके सामने देखो कितनी पड़ी गड्डियाँ का। बहुत ज़्यादा स्नो पड़ गई। बाकी तो चलो वही देखेंगे सवेर तक क्या रहेगा। जोर तो पूरा ले रखा। खैर जो उन्हें ट्रक ट्रुक से हैं नमक वगैरह गेरने वाले में नमक छिड़क रहे हैं पर रिस्की है यार, बहुत ज़्यादा रिस्की है इस टाइम ड्राइव करना। तो इस वजह से आप अभी पैदल ही आए थे। वे यू वांट मी टू पुश या बुरे कम ऑन बेबी। ले भाई धक्का मरवाओ, मार भाई धक्का। ले भाई यहाँ इनकी गड्डी फंस गई भाई यहाँ की, ये कह रहे धक्का मरवाओ। Put car in the second gear. There's no gears. Put it on manual. It won't. This one. It Put won't it. go into anything. Start the engine, please. Yeah. No? No, it doesn't start. It's got an electric traction battery fault. Oh. No, Yeah. it's hybrid. Oi. I mean, you're more than welcome to jump in. ये पता क्या चक्कर है इसका? हेलो, इसका पता क्या चक्कर है? ये है वाह हाइब्रिड है वो, इस करके स्टार्ट नहीं हो रहा इंजन इसका। वो देख वैन वाले इंजन में ले दी। अरे नहीं नहीं हो ना, बीच में बढ़िया किसी के। मजा आया भाई साहब, असली हैं? असली यूपी का मजा। मजा क्या है, लोग तंग हो रहे थे, मजा आ रहा। वो देखो अटकी कमन मारो जोर लगा मारो। शाबाश जोर का। रुक जा ओ रुक जा चाचा रुक जा। चलो भाई
कह रहे हो रेस चल जाते रहा जान दे टायर देखो भाई स्लिप इसने थोड़ी ज़्यादा जल्दी हो रही भाई ने हैं ये पेट्रोजन पावा दिक्कत। हेलो इसकी प्रॉब्लम सॉल्व करो यार। यो भाई बैठा कर चश्मा उसका टोचन लग रहा है पान टोचन लग रहा है पान उसका और अपनी बर्फ गिरती मुंह पर कितना पर जाओ गिरा दे हैं आंखा में गिरा बात नहीं आज नहीं लोग में तो बात क्या करनी है आज तो लोगों की सेवा करनी है। इतने ठंड के मौसम घर से बाहर आए सिर्फ और सिर्फ मानवता के लिए पर विशाल पूरा जी हैं उससे बार क्या हमने लै भाई लग रहे धक्का मारन है जी। गड्डी बड़ी कसूती फस गई यो अपनी होगी पुरानी गड्डी यो बेचारी पता नहीं कहाँ गई होगी वो फस रही है कसूती। अच्छा भाई टायर मार रहा स्लिप एंड साहब कह रहे थोड़ी अगे का बनाओ वीडियो तो अगे देख लो भाई कसूता हाल हो रहा बेचारा पता ये देख वीजा सैनी साहब ने टाकी खोली बिना पूछो गड्डी वाले ते ना भाई। चलो जी अपने आप कैमरा बंद होने लग रहा भाई हाथ लग का स्नो गिर का पता नहीं क्या चक्कर हो रहे हैं तो इसी चक्कर में भाई मर्सिडीज के ट्रक वाला नून खंडान वाला ये बेचारा फंस गया। लै भाई कढ़वाई दी बंदे ने कढ़वा दी यार मैं जावा लाए धक्का डोली वाली कार का लावा उसको धक्का लगा क्या लै भाई छोड़े बुरे से समझा कहते स्टेरिंग या तो स्ट्रेट रख या परा काट दे कहते या देखिए इस तरह थोड़ी निकट जाएगी वो don't turn right here just stay here चलो भाई ये ला जागी आ भाई ये ला गई लांदे रहो खाए देता हूँ खाए दे वाह भी वाह चीयर्स मेट थैंक यू। काले ने भी पुण्य कमा लिया एक और रहेगी बढ़िया दिहाड़ी है पूरे एक गड्डी का 20 पाउंड लेने लग जा कहते फिर काटांगे। वाह भी वाह बहुत बढ़िया शाबाश मजा आ गया गात भी गर्म हो गया। ले भाई एक और रहेगी वन मोर चल भाई न्यू थोड़ी निकट जाएगी नहीं तो कितना ही जोर मरवाएगा बेटे। ले भाई इसने ज़्यादा रेस दे दी थी एकदम तो मान नहीं रहा है वो आहो मानना नहीं है तो मैं खाओ
तो जो आया था ये बड़ा, इसके पीछे टो करके ले जाएगा, ये टो कराएंगे इसने। पूरे साइड में जम जा। हाँ अपने के लेना अब चल चला पीछे तो आपको करते रहेंगे। आ जा, ये बेचारी उरी फंस रही है जद की, इससे भी टो करवा दे। You okay, mate? Mate? You okay? Huh? Stuck? Okay. Just I've been at work just this morning, so just say hi to my parents. Say hi. Thank you. Go. चलो भाई जान दे जान दे देख गिरा गा मोटरसाइकिल वाला भाई फंस गया था यो। इसकी भी करते महा चल थोड़ी सी आगे तक छोड़ाइए ना। भाई फंस गया था। बहुत इनकी तो ज़्यादा हालत ख़राब हो रही भाई। ये न्यू राम पे चल, राम पे मान नहीं रहा है हमें, बहुत समझा रही है मखाई मट भाई ना करा दूसरे तीसरे के रों पे राम पे काट और माननी नहीं इसने। Who help each other. Thank you very much, my brother here. No worries. Really helped us a lot. My name is Brian. Yeah. I've met a new friend. What's your name? Niraj. Neeraj. Yeah. Nice to meet you, Neeraj. He's from Kenya. I'm from Kenya. Yeah. And That's the clue. okay. Really. Thanks so much. That side. Bye. Mission or successful. नहीं उससे मैंने समझा दिया क्या तो मैंने उससे मगा ज़्यादा रस ना करा, स्लोली चल दूसरे गेर में। भाई पता कितना कहा पैर का, वही तो मैं कह रहा। एक बात है जो यहाँ तो कटवन रहे जब पीछे खाली हो गया हाँ जो ना लोग देख नहीं रहे यार, जब यहाँ कार खड़ी ना आपने बहुत खाली कर दिया सिस्टम यो। हाँ 10-12 घंटे निकाल दी उन्होंने। नए मतलब पैसे ले रहे थे। हाँ नहीं जो वैसे है ना उन्होंने वो कर रहे टॉप कर रहे हैं नए ये सारे पैसे ले रहे। प्राइवेट से कार आ रहे हाँ इसी करके तो निकल रहे बाहर ही, सेंटर से आना नहीं आता। ये भी काफी पैसे ले रहे और जो सब लग रहा देख कर हम थे एक गड्डी हो रही पर दे वो देख ये लाया हाँ जी ऊपर तक आने की नहीं आया इसकी फंस गई। तेरी बहन का तरीका यार यो भी रेस बहुत दे रहा इस तो समझा। ले भैया भी गई, चलो भाई पूरे जान दे मैं गो बॉस। स्टॉप किने इसका क्या हुआ? जा हाँ भाई पूरी मेहनत चल रही है। हाँ ये वाली कारा काटनी पड़ेगी पहला। वो पीछे तो एम्बुलेंस भी आ रही है, एम्बुलेंस आ रही।
बुरे हो रहा पहला एम्बुलेंस जान दे चलो ये तो गई यहाँ दिक्कत आ एक और टन गड्डी बढ़िया बढ़िया शाबाश रुको गए जागा जान दे इसकी ड्राइविंग सही है बंदे की नून छिड़क रहा बर्फ पंगलाने वास्ता ठीक क्या फायदा बेटे 3 घंटे क्या नाम है भाई आपका पूरा वो देख पैर पर लगेगा सीधा रोक ले मम्मा रोक ले आराम से चल अंकल की भी खड़ा होंगे कहाँ जाना अंकल ने सीधा तो करे बहुत जाम लग रहा है किसी अमर रखी उन्हें ले अभी अंकल जी आ गया आपके पास हैं Oh, you haven't even got a shovel. की करना सब बोलता निकल ले भाई अंकल भी गया ये भी कद का कह रहा था मेरी कटो बहु ले पूरे ऑल क्लियर है कौन सा अंकल रुक गया काट लेगा वहां से तो इजी है इसकी वो रोमा रखा फुल थोड़ा देखिए नाम तो चलेगा है ना और बाकी बड़े रहो आगे देख गड्डी हो चलो टू भी कंटिन्यू है इसकी हम यूं ही काट देंगे इसने कम से कम 20-25 गड्डियाँ हमने आराम से काट दी वहाँ से ज़्यादा ही काट दी होंगी धक्का ले लेगा बाकी तो चलो ठीक है जो है ये फंस गई देख यहाँ बुरे फंस गई गड्डी भाई चल एक जोटा और मार दे मोटा मोटा घर जाने से पहला हाँ कोई नहीं चक दें काम इनका देख के चलिए थे ग्राम पे ले भाई यो ये गाड़ी हो रहा है इसकी कर दें सेवा फोन बंद करके कहाँ जा जान दे गई फिर अट गई केयरफुल में देखिए ये कहाँ चली जाएगी यार इसको पकड़ा देगा करो का पकड़ा दे पूरा भी बड़ा खावा वो है क्या कौन जाऊंगा डिफेंडर
ये मौत के कुएं में कहाँ है क्या हो रहा? मौत के कुएं में लिया है तो कार नो। हाँ ले भाई क्या चिकन हो रहा था, शीशा बना पड़ा इसका बर्फ का। वो जली गड्डी। अरे बड़ा मेरे को 3.5 घंटे हो गया होने लगे ना भाई। ठीक है चल दिए घर में वापस। तो भाई जो था आज का काम, समाचार समाप्त। बर्फबारी रुकने का नाम नहीं ले लिया। बहुत खतरनाक बर्फ पड़ रही थी यार अभी। जितना होया उतना करा भाई अपने तरफ से, फालतू ही करा। कोई नहीं चेतन कर लेंगे फोन। घर की चाबी भी नहीं अपने को तो भाई। अरे बाहर का मौसम देख लो, गड्डियाँ देख लो क्या हो रहा। और ये देख बम्पर ऊपर जा रही है। रहना सब्बड़ करना पड़ी। तो भाई जगह कामकाज बर्फ पड़ रही। 20-25 गड्डियाँ काट कर आप अपने वापस है। क्या हालत देख लो, क्या हाल होया पड़िया। बिगे पड़े अंदर तक, जूते बिगे पड़े हैं। देखो हालत क्या हो रही है। चलो भाई आजा सेवादार, रख दे सब्बड़ अंदर रख दे। ठीक है जी, रहो हमारे गल। जय श्री राम, भारत माता की जय। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दियो। जय श्री राम।